नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। हम आप लोग के छोट भाई आनंद प्रजापति और आज हम इस समय हैं गुजरात में। आप लोग देखिए कितना बारिश होता। बारिश में हम मार्केट गए रहे सामान लिया। देखिए सामान है, छाता लेके जाते हैं घरे। आप लोग देख सकते हैं कितना तेज बारिश होता। रोड पर पूरा पानी लगल है, बहुत तेज बारिश होता। दूसरका खेत में रोपनी होता। यहाँ के आदिवासी गुजराती जो है वो रोपनी करते हैं लोग।